ये देख रहे हैं स्प्राउट्स है। अपने पैरट को अगर कुछ नया फीड कराना चाहते हैं जो हेल्दी है, और अगर वो नहीं खा रहा है तो खिलाने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि जो भी आप अपने पैरट को खिलाना चाहते हैं वो खुद लेके बैठ जाइए खाने के लिए। आपको देख के ये खुद खाना शुरू कर देगा, क्योंकि बेबी पैरट को वो सब कुछ खाना होता है जो आप खा रहे हैं, है ना मिठू, है ना। मैं वैसे ही करती हूँ, जो भी मिट्टू को मुझे खिलाना होता है ना वो खुद मैं लेके बैठ जाती हूँ खाने के लिए, तो ये खुद खाना उसको शुरू कर देता है।